आखिर अल्लाह ने हमें पैदा क्यों किया जबकि मारना ही होता है? यही सवाल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से किया था। तो अल्लाह ने फरमाया कि ए मूसा जमीन में खेती करो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने गंदुम की खेती की। जब फसल पक के तैयार हो गई तो हजरत मूसा ने फसल की कटाई करके दाना और भूसे को अलग अलग कर दिया। जिसके बाद अल्लाह ने पूछा कि ए मूसा फसल की कटाई करके दाना और भूसा अलग क्यों कर दिया? आपने अर्ज की कि मौला फसल पक गई थी। अल्लाह ने फरमाया कि ए मूसा मैं भी तो वही करता हूँ। जब लोगों का वक्त पूरा हो जाता है तो मैं उन्हें मौत देता हूँ और नेक लोगों को दाने की तरह जन्नत में और बुरे और बेकार लोगों को भूसे की तरह जहन्नम में डाल देता हूँ।